ओ नो, ये देखो ट्रेन को क्या हो गया था। ओ नो, इन दोनों ने यहाँ मिट्टी में छुपा रखा था। ओ नो, तुम बहुत गंदे हो। चलो अपने यहाँ ट्रेन को यहाँ से लेकर चलते हैं पटरियों पर। ओहो वाह, जाओ तुम इसको पटरियों पर लेकर जाओ, जाओ जाओ। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, जाओ तुम दोनों। ओ नो, ये क्या, सुपर टैंकर के ऊपर कौन बैठा हुआ है। ओ नो, ये तो छिपकली है, पहले इसको यहाँ से भगाना पड़ेगा। ओहो ये देखो, बेबी के पास में क्या है। ओह वाह, ये तो बंदूक है। चलो पहले से गोली मरवाएंगे, मारो मारो। ओह वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, थैंक यू, तुम्हारे पास बहुत बढ़िया बंदूक थी। जाओ तुम दोनों यहाँ बैठो, सुपर टैंकर के ऊपर बैठो। और हो लायन, जाओ तुम भी सुपर टैंकर के ऊपर बैठो। बहुत बढ़िया, बहुत मजा आएगा। ओहो ये क्या, ओहो ये तो डांसिंग वाला मेढक है। ओह वाह, कितना बढ़िया डांस कर लेता है, ये तो बहुत बढ़िया डांस करता है। ओहो रुको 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 रुको, ये क्या, ओहो मेरे घर के ऊपर कौन बैठा हुआ है। ओह नो, ये तो हेलीकॉप्टर है। हेलीकॉप्टर, तुम मेरे घर के ऊपर क्या कर रहे हो। ओह नीचे उतरो नीचे उतरो नीचे उतरो नीचे उतरो नीचे उतरो नीचे उतरो। ओह वाह, ओह नो ये क्या, यहाँ तो डांस होने वाला है। ओहो ये क्या, इतने सारे लोग आए हुए हैं। ओह नो, ये क्या, भूतिया वाली गाड़ी आई हुई है डांस देखने के लिए। ओह नो, ये देखो मगरमच्छ आए हुए हैं। ओहो लग रहा है बहुत भयंकर डांस होने वाला है। चलो अभी डांस देखा जाएगा। ओहो ये क्या, पंछी भी आए हुए हैं डांस देखने के लिए, अपने अंडे को साथ में लेकर। ओह वाह, बहुत बढ़िया। ओह हेलीकॉप्टर, हेलीकॉप्टर तुम यहाँ पीछे होकर डांस देखो, पीछे। ओह वाह, बहुत बढ़िया, बहुत मजा आएगा। सबसे पहले ट्रेन को ऑन करेंगे और उसके बाद डांस देखा जाएगा। ओहो ओहो, रुको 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 रुको, ट्रेन रुको रुको रुको, तुम तो बहुत तेज जा रहे हो भाई, और धीरे चलो धीरे चलो। ओह वाह, सबसे पहले किसका डांस देखें, सबसे पहले इस लड़की का डांस देखा जाएगा। चलो इसको ऑन करते हैं। ओहो ओहो, बहुत बढ़िया, ये तो बहुत बढ़िया डांस कर रही है। ओहो वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओ रुको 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 जाओ, रुको रुको। वाह, अब तुम्हारी बारी डांस करने की। ओहो चलो तुम भी डांस करो, डांस करो डांस करो। ओहो ओहो, ये तो नाच रहा है, कितना बढ़िया डांस कर रहा है। ओ गोल गोल घूम रहा है ये तो। वाह, बहुत बढ़िया, बहुत मजा आ रहा तुमको देखने में। ओहो ओहो, बहुत बढ़िया। रुको अब तुम भी रुक जाओ, रुको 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 रुको। वाह, ये देखो इतने सारे लोग डांस देखने के लिए आए हुए हैं। बहुत बढ़िया, बहुत मजा आया। चलो ट्रेन को भी आने देंगे। ओह वाह, कितनी सुपर फास्ट ट्रेन है। ओह नो, रुको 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 रुको, ये क्या, ओह जेसीबी के ऊपर कौन बैठा हुआ है। ओह दो छोटे छोटे बेबी बैठकर यहाँ डांस देख रहे हैं। ओहो तुम लोग बहुत मजा ले रहे हो डांस देखकर। ओहो तुम लोग नीचे उतरो नीचे उतरो, बहुत बढ़िया। और जाओ चले जाओ जाओ जाओ। वाह, ओह ये क्या, तुम भी नीचे उतरो, सड़क से जाना, सड़क से होकर जाना। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, ओहो ओहो, स्कूटी के ऊपर कौन बैठा हुआ है, सुपरमैन। ओह नो ये क्या, ये तो स्पाइडरमैन है। ओह नो, दो दो। ओहो ये तो कैप्टन अमेरिका है। तुम लोग किसको गोली मार रहे हो। ओह नो ये क्या, मेरी गुड़िया रानी को क्या हो गया। ओह नो, ये देखो, मारो मारो इसको, तुरंत गोली मारो। आओ भाई आओ आओ। वाह, और इसको गोली मारो गोली मारो गोली मारो, बहुत बढ़िया। और इसको भी मारो मारो मारो। वाह, शुक्रिया, थैंक यू स्पाइडरमैन गोली मारने के लिए। ओहो गुड़िया रानी की गर्दन को क्या हो गया। ओह नो, ये देखो यहाँ तो पेड़ आ गया है, इसको पहले बाहर निकालना पड़ेगा। ओ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो गुड़िया रानी को गर्दन को यहाँ लगाएंगे। ओहो वाह, ये देखो कितनी प्यारी गुड़िया रानी है, बहुत बढ़िया। अब इन लोग को क्या करना पड़ेगा। ओहो ये क्या, यहाँ तो स्नेक आया हुआ है, बहुत बढ़िया। चलो स्नेक को दे देते हैं। ओहो ये क्या, इसको भी स्नेक को दे देते हैं। अभी स्नेक अपना भोजन बना लेगा इन दोनों जंगली जानवर को, बहुत मजा आएगा। ओहो ये देखो हल्क। ओह वाह, चलो तुम मेरे गुड़िया रानी की रक्षा करो और तुम मेरे गुड़िया रानी के पास में ही रहना। ओह ये देखो, तुम्हारे पास तो कितनी बढ़िया कार है। वाह, बहुत बढ़िया। ओह ये क्या, मोटू और पतलू। ओह नो, मोटू पतलू तुम दोनों क्या कर रहे हो। ओह नो ये क्या, ये दोनों तो सिगरेट पी रहे हैं। ओह नो, सिगरेट नहीं पीना चाहिए, बहुत गंदी बात है। अभी तुम दोनों को मार पड़ेगी, मारो उसको, मारो मारो। वाह, और मारो और मारो, इसके गाल पर मारो और इसको निकालकर बाहर फेंको। ओह ये क्या, पतलू को भी मारो, पहले इसका बाहर निकाल फेंको, मारो उसको मारो। वाह, बहुत बढ़िया। तुम बहुत गंदे हो जा रहे हो, तुम दोनों को बहुत मार पड़ेगी। ओहो ये क्या, मेरी गुड़िया रानी कितनी प्यारी लग रही है, बहुत बढ़िया लग रही है। ऐसे वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक कर दिया करो। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, बाय।